बड़े हमारी मक्की मोड़ीन पटकी दी पानी ग्रस्त तो देखिए खुली जाए जरा फिर होगा निकाला करा। हाँ अभी पानी में लेट हुई का नहीं ना वो लोग काकड़ा ने क्या बाप करी रहा अनार वो नहीं हमारी एक कई कांस लगाई देती है मकई बाढ़ नहीं सकता खेत में। हाँ हाँ